हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एजुकेशन पॉइंट चैनल में। और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी एंड स्टेनोग्राफर का जो टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। अगर आप भी टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं तो आप इन महत्वपूर्ण बातों पर विशेष ध्यान दें। इस वीडियो में हमने बहुत ही महत्वपूर्ण बातें डिस्कस किया है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एजुकेशन पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा दोस्तों, ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो आप तक डायरेक्टली पहुँचती रहे। तो फ्रेंड, आइए वीडियो को शुरू करते हैं और आई होप कि आप लोग वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहेंगे। तो फ्रेंड, आगे देखते हैं। जो पहला पॉइंट हमने लिखा है कि टाइपिंग ऑफलाइन होगी, तो आप लोग की टाइपिंग ऑफलाइन होगी। आप सभी को एक प्रश्न पत्र दिया जाएगा, मीन्स कि एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा जिस पे आपका पैसेज लिखा होगा। उसी पैसेज को आप लोगों को टाइप करना होगा कंप्यूटर स्क्रीन पे, और उस जो आप लोग टाइप करेंगे उसी का एक प्रिंट निकाला जाएगा। उसी प्रिंट को आपकी आंसर शीट बोला जाएगा, और उस आंसर शीट पर आपकी हस्ताक्षर यानी सिग्नेचर करना अनिवार्य होगा। तो आप लोग अपनी सिग्नेचर करके ही आएंगे अपनी आंसर शीट पे। अगला पॉइंट है कि अटेंडेंस सीट जो होगी, वहाँ पे अटेंडेंस सीट जो होगी उस पर आपको अपनी हस्ताक्षर करना अनिवार्य होता है। ऑफलाइन टाइपिंग में ये दो चीज़ ध्यान दीजिएगा कि आंसर सीट पे अपनी हस्ताक्षर और अटेंडेंस सीट पर अपनी हस्ताक्षर, ये दोनों पे अपनी सिग्नेचर करके आइएगा। अगला पॉइंट है कि डू नॉट प्रेस कंट्रोल एस्केप टैब एंड अदर फंक्शन की जो F1 F2 F12 तक लिखा होता है कीबोर्ड में टॉप साइड पे, इन बटन्स को आपको नहीं दबाना होता है टाइपिंग टेस्ट के दौरान। अगला पॉइंट हमने लिखा है प्लीज़ कॉन्टैक्ट द लैब इन्विजिलेटर इन केस ऑफ एनी डाउट इन द टाइपिंग टेस्ट। अगर आपको टाइपिंग टेस्ट में किसी प्रकार का कोई डाउट होता है तो आप लोग लैब इन्विजिलेटर से तुरंत मिले, जो आप लोग के कक्ष निरीक्षक होते हैं, जो आपकी सहायता के लिए रखे गए होते हैं। आप लोग उनसे तुरंत मिले। अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो रही है, जैसे कि आपका कंप्यूटर हैंग कर रहा है आप, या फिर आपका कीबोर्ड ठीक से काम नहीं कर रहा, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है तुरंत मिले। क्योंकि एक बार अगर आपका मैटर सबमिट हो गया तो सबमिट होने के बाद फिर कोई आपकी मदद नहीं कर पाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो आगे ध्यान दीजिए। हिंदी टाइपिंग के लिए अंग्रेजी कीबोर्ड ही प्रदान किया जाएगा। हिंदी टाइपिंग के लिए अंग्रेजी कीबोर्ड ही दिया जाएगा, हिंदी का अलग से कीबोर्ड नहीं दिया जाता है। ठीक, अगला पॉइंट है कि अपने साथ ऐसा कोई पहचान पत्र यानी अपने साथ ऐसा कोई आईडी प्रूफ ले जाइए जिसमें आपकी तस्वीर यानी आपकी फ़ोटो और हस्ताक्षर दोनों हो। क्योंकि देखिए यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना पड़ता है। ऑफलाइन टाइपिंग है, आपको पेज पे आंसर शीट पे आपको सिग्नेचर करना पड़ेगा, इसलिए आपकी हस्ताक्षर का भी मिलान किया जाता है। तो आप ऐसा कोई पहचान पत्र ले जाइए जिसमें आपकी तस्वीर और हस्ताक्षर दोनों हो, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, पासपोर्ट, इन सब में आपकी फ़ोटो हस्ताक्षर दोनों होती है। अगला पॉइंट, क्योंकि आपके हस्ताक्षर का सत्यापन होता है इसलिए हस्ताक्षर वाला पहचान पत्र अनिवार्य होता है। ठीक है, और लास्ट पॉइंट हमने लिखा है अच्छे मार्क्स पाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा करेक्ट वर्ड करने का प्रयास करें। आप लोग बस इस बात पे फोकस करिए कि आपको 300 वर्ड का पैसेज मिलेगा, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो 300 पूरे वर्ड करेक्टली टाइप करें। करेक्ट वर्ड रहेंगे जितने ज़्यादा, मार्क्स उतने ज़्यादा मिलने की पूरी संभावना है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एजुकेशन पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें दोस्तों। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद।